हेलो स्टूडेंट्स, सीएलजी के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत है। आज हम बायोलॉजी के एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करेंगे जिसका नाम है हार्ट साउंड। हम सभी को पता है कि हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करता है, रिलैक्स करता है। हार्ट के अंदर कुछ साउंड्स प्रोड्यूस होते हैं। इन साउंड्स को हम सुन करके कैसे एनालिसिस लगा सकते हैं कि हमारा हार्ट प्रॉपर्ली काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो ये हार्ट साउंड होते क्या है, तो उसको पढ़ने से पहले हम ये बात करेंगे कि हार्ट के साउंड को सुनने के लिए हम कौन से इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल करते हैं। तो हार्ट के साउंड को सुनने के लिए हम स्टेथोस्कोप का इस्तेमाल करते हैं, है ना। ये स्टेथोस्कोप क्या करता है, कौन से फिनोमिना पे काम करता है। दो फिनोमिना होते हैं। स्टेथोस्कोप जो होता है वो एस्कल्टेट करने में मदद करता है। अब आप बोलोगे सर ये एस्कल्टेट क्या है, तो एस्कल्टेशन का मतलब होता है सुनना। अगर हम हमारे बॉडी के किसी भी साउंड को सुन रहे हैं तो सुनने के लिए जो वर्ड, जो एग्जामिनेशन तरीका है उसको बोलते हैं एक्सकल्टेशन। अगर हम कोई चीज को दबा के चेक कर रहे हैं, इसका एग्जांपल मैं आपको देता हूं। आप डॉक्टर के पास में गए, डॉक्टर के पास में जाके आपने बोला कि डॉक्टर साहब मेरे तो पेट वाले हिस्से में थोड़ा दर्द हो रहा है। तो डॉक्टर ने क्या बोला कि बेटा तू लेट जा, मैं तेरा पेट वाला हिस्सा चेक कर लेता हूं। तो डॉक्टर ने क्या किया, पेट वाले हिस्से को ऐसे दबा के चेक किया कि कहां पर दर्द हो रहा है बता। फिर वो उस हिस्से पे दबाएगा, फिर आपको दर्द होगा कि हाँ ये, हाँ सर, हाँ डॉक्टर साहब यहां पर दर्द हो रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि जो प्रोसीजर उसने अपनाया वो प्रोसीजर कहलाता है पाल्पेशन। क्या होता है बेटा, पाल्पेशन। तो एक तो होता है एस्कल्टेशन और एक होता है पाल्पेशन, है ना। हमारा जो स्टेथोस्कोप है वो कौन से प्रोसीजर पे काम करता है बेटा, एस्कल्टेशन वाले प्रोसीजर पे काम करता है। पहली चीज तो ये क्लियर हो गई। अब अपन बात करते हैं कि हार्ट साउंड कौन से होते हैं। बताओ कौन से होते हैं हार्ट साउंड। जो होते हैं वो अपन पूछेंगे कौन से, तो बोलेगा धक धक होते हैं। अरे कभी भी धक धक नहीं होता बेटा। धक धक सिर्फ और सिर्फ पिक्चरों में अच्छा लगता है ना। धक धक कभी भी नहीं होता है। हार्ट का साउंड हमेशा लब डब आता है। सुनने में ऐसा लगता है कि धक धक बोल रहा है, लेकिन नहीं, एक्चुअली में वो धक धक नहीं होता है। वो क्या होता है बेटा, लब और डब होता है। अब ये लब और डब साउंड कैसे आ रहे हैं, कैसे प्रोड्यूस हो रहे हैं, इनकी टाइमिंग क्या है, ये डल है, शार्प है, क्या है, इनके बारे में हम चर्चा करेंगे आज। तो सबसे पहले बात करते हैं कि हम लोग को यह पता है कि हार्ट के 4 चेंबर होते हैं। कितने चेंबर होते हैं बेटा, 4 चेंबर। कौन कौन से, राइट एट्रियम, राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट एट्रियम, लेफ्ट वेंट्रिकल, ये हमको पता है। कुछ वॉल्व्स होती है, ट्राइकस्पिड, बाइकस्पिड, सेमिलुनर वॉल्व और एक्सेट्रा वॉल्व, और बहुत सारी होती है, थेबेसियन वॉल्व वगैरह। लेकिन हमारे काम की जो है वो यहां पर 3 है, ट्राइकस्पिड, बाइकस्पिड और सेमिलुनर वॉल्व। कोई दिक्कत नहीं है। अब इन तीनों वॉल्व के क्लोजर के कारण ही साउंड प्रोड्यूस हो रहा है। अब ये कैसे होता है समझते हैं अपन। जैसे मान लो ये एक हार्ट है, हार्ट के अंदर 4 चेंबर हैं, राइट एट्रियम, राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट एट्रियम, लेफ्ट वेंट्रिकल। कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में जो वॉल पाई जाती है उसको ट्राइकस्पिड वॉल बोलते हैं। पता है 3 कस्प पाए जाते हैं इसके अंदर, तो इसको ट्राइकस्पिड बोलते हैं। और यहां पर जो वॉल पाई जाती है उसको अपन लोग क्या बोलते हैं बेटा, बाइकस्पिड वॉल बोलते हैं, या फिर उसको दूसरे नाम से मिट्रल वॉल भी कह सकते हैं। तो हम क्या बात कर रहे हैं कि जब ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड बंद होते हैं, भाई यहां से ब्लड कहां आएगा, नीचे की तरफ आएगा। जब ब्लड नीचे की तरफ आएगा, मान लो ये हार्ट है भाई, हार्ट के अंदर दो वॉल्स यहां पर है। जब ब्लड यहां से कहां आ रहा है बेटा, नीचे की ओर आ रहा है, और यहां से भी ब्लड कहां आ रहा है, नीचे की ओर आ रहा है। और जब नीचे से कॉन्ट्रैक्शन होता है तो ये क्या हो जाता है बेटा, बंद होगा। ऑब्वियसली बात है ना, बंद होगा। जब ये बंद होगा, जब ये दोनों फ्लैप एक साथ बंद होंगे, तब पहला साउंड आएगा जिसको क्या बोलते हैं बेटा, लब। तो अपन क्या बोलेंगे कि हार्ट के 2 साउंड होते हैं, एक होता है लब और दूसरा होता है डब। कोई दिक्कत नहीं है। लब साउंड जो होता है वो क्लोजर ऑफ ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वॉल की वजह से होता है ना। जब एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो एक साथ वॉल खुलेंगे और सारा का सारा ब्लड कहां जाएगा, नीचे की ओर आएगा। और जब नीचे की तरफ से एकदम से फ्लैप बंद होगा, तो ये फ्लैप बंद क्यों हो रहे हैं, ताकि ब्लड वापस से बैक फ्लो ना हो जाए। अगर ब्लड बैक फ्लो हो गया तो फिर वो हार्ट कैसे काम करेगा, फिर उसका स्ट्रोक वॉल्यूम कैसे आएगा। तो हमें ध्यान रखना, हार्ट क्या करता है कि ब्लड के बैक फ्लो से बचाने के लिए इसमें वॉल्व्स पाए जाते हैं। और ये वॉल्व कहां कहां पर होता है, राइट एट्रियम राइट वेंट्रिकल के बीच में ट्राइकस्पिड वॉल होता है, लेफ्ट एट्रियम लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में बाइकस्पिड वॉल होता है। ठीक है ना। तो ये ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल के बंद होने की वजह से जो साउंड आ रहा है वो कौन सा है बेटा, ये है कौन सा, लब साउंड। कोई दिक्कत नहीं है, आगे बढ़ते। नेक्स्ट आता है डब साउंड।
अब बोलोगे सर डब साउंड कहां से आ रहा है? तो देखो बेटा, जब हार्ट की वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो ये कहां जाएगा? ऑर्टा में जाएगा। कहां जाएगा बेटा? ब्लड कहां जाएगा? ऑर्टा में। और यहां से कहां जाएगा? पल्मोनरी में, है ना। यानी यहां से जो ब्लड है वो लंग्स की तरफ चला जाएगा, यहां से ब्लड कहां जाएगा बेटा? डिफरेंट बॉडी पार्ट्स की तरफ जाएगा। तो लेफ्ट वेंट्रिकल जो होता है वो हमारे पूरे बॉडी के पार्ट को ब्लड सप्लाई करता है, कोई दिक्कत नहीं है ना। और जिस मतलब बोलते हैं ना लार्जेस्ट आर्टरी, जो सबसे बड़ी आर्टरी, जो सबसे पहले सबसे ज्यादा ब्लड लेके आती है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड, वो कौन है बेटा? वो है ऑर्टा, जो ये है। अब इस ऑर्टा से बहुत सारी ब्रांचेस निकलती हैं जो डिफरेंट डिफरेंट बॉडी पार्ट्स में जेकर के जाती है, ठीक है ना। तो अब इनमें भी क्या होता है बेटा? फ्लैप्स पाए जाते हैं। तो इन ऑर्टा के अंदर जो वॉल्व पाए जाते हैं, इन वॉल्व का नाम होता है सेमिल्यूनर वॉल्व। क्या नाम होता है बेटा? सेमिल्यूनर वॉल्व, है ना। और ये जो सेमिल्यूनर वॉल्व होते हैं, इनके बंद होने की वजह से दूसरा साउंड आता है जिसको बोलते हैं डब। क्या बोलेंगे बेटा? डब। तो सेमिल्यूनर वॉल्व के क्लोजर से दूसरा साउंड आता है, कौन सा बेटा? डब। अच्छा, अब टाइमिंग की बात करते हैं। इसका जो टाइमिंग होता है थोड़ा सा प्रोलॉन्ग होगा, 0.15 सेकेंड होता है। और इसका जो टाइमिंग होता है ये 0.1 सेकेंड होता है ना। ये थोड़ा सा 0.15 सेकेंड में होता है, ये 0.1 सेकेंड के लिए होता है, ठीक है ना। अच्छा, ये जो साउंड होता है थोड़ा डल होता है और ये थोड़ा सा शार्प होता है। यानी जो अपने स्टेथोस्कोप में सुनाई दे रहा है वो जो साउंड है, जो शार्प साउंड आ रहा है, वो हमेशा डब का आएगा, लब का नहीं आएगा। कोई डाउट नहीं है कि लब साउंड क्या होता है, डब साउंड क्या होता है। लब जो होता है ट्राइकस्पिड बाइकस्पिड वॉल्व के बंद होने की वजह से होता है। डब साउंड जो होता है वो सेमिल्यूनर वॉल्व के बंद होने की वजह से होता है। लब जो साउंड होता है उसके जो टाइमिंग होता है वो 0.15 सेकंड के लिए होता है। डब साउंड का टाइमिंग जो होता है वो 0.1 सेकंड के लिए होता है। ये जो साउंड होता है थोड़ा डल होता है, ये वाला साउंड थोड़ा सा शार्प होता है। कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा सा और आप इसके बारे में पढ़ेंगे। अच्छा, इन लब और डब साउंड को S1 और S2 साउंड भी कहा जाता है। ये थोड़ी नई चीज है कि लब और डब साउंड को S1 और S2 साउंड कहते हैं। नॉर्मली अपन बात करें तो क्वेश्चन कभी कभार ऐसे, आजकल क्वेश्चन थोड़े ट्रिकी आने लगे, तो ट्रिकी के लिए ये सब तो एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, लेकिन अब थोड़ा सा एक स्टेप आगे कैसे बढ़े कि हमें और क्या पता होना चाहिए। तो हमें यह पता होना चाहिए कि हार्ट के अंदर 2 साउंड नहीं, हार्ट के अंदर 4 साउंड आते हैं। कितने साउंड आते हैं बेटा? 4 साउंड। कौन कौन से होते हैं ये? तो ये होता है S1 साउंड, S2 साउंड, S3 साउंड और S4 साउंड। ये 4 साउंड बेसिकली यहां पर पाए जाते हैं। कौन कौन से बेटा? कौन कौन से? S1, S2, S3 और S4, ठीक है ना। S1 साउंड अभी अपन लोगों ने बोला लब साउंड है ना। S2 साउंड जो कि डब साउंड है। S3 साउंड और S4 साउंड नया है, अब इनके बारे में पढ़ते हैं। S3 साउंड जो होता है वो जब मान लो, इसको ऐसे पढ़ते हैं, मान लो जैसे कि ये हार्ट है, यहां पर आपके वॉल्व्स हैं, फ्लैप्स हैं। जब ब्लड एट्रियम से वेंट्रिकल की ओर बढ़ता है तो बहुत हल्का सा साउंड आता है। इस साउंड को बोलते हैं S3 साउंड। क्या बोलते हैं बेटा? S3 साउंड। तो क्या बोला कि जब फीलिंग होती है किसकी बेटा? एट्रियम से वेंट्रिकल की तरफ जब फीलिंग होती है, तो अब जब साउंड आ रहा है वो साउंड कौन सा है? वो S3 साउंड होता है। बहुत कम होता है, इसको हम लोग स्टेथोस्कोप से नहीं सुन सकते, है ना। तो ये याद रखिए कि S3 साउंड फीलिंग की वजह से आता है एट्रियम से वेंट्रिकल में, कोई दिक्कत नहीं है। अब वेंट्रिकल से ब्लड कहां जाएगा बेटा? ऑर्टा में जाएगा। कहां जाएगा? ऑर्टा में। यहां से आपके लंग्स की तरफ चला जाएगा। अपन ऑर्टा की बात करते हैं। अब जब ऑर्टा में ब्लड जा रहा है तो अब यहां पर भी कॉन्ट्रैक्शन होगा, वेंट्रिकल में भी कॉन्ट्रैक्शन होगा। तो अब ब्लड कहां गया बेटा? ऑर्टा में गया। और जब ऑर्टा में जाता तो यहां पर कौन सी फ्लैप पाए जाते हैं? सेमिल्यूनर वॉल्व। बताया था अभी मैंने आपको, सेमिल्यूनर वॉल्व जो होता है जब वो खुलता है तो उसकी फीलिंग स्टार्ट होती है ना। जब यहां से कॉन्ट्रैक्शन होगा तो यहां से ब्लड फीलिंग होगी। तो जब यहां पर जो साउंड आता है वो साउंड कौन सा होता है बेटा? S4 साउंड होता है। कोई दिक्कत नहीं है। अब हम लोग समराइज कर लेते हैं। क्या? S1 साउंड, S2 साउंड, S3 साउंड, S4 साउंड। S1 साउंड लब साउंड होता है, S2 साउंड डब साउंड होता है, S3 साउंड जो फीलिंग की वजह से होता है, S4 साउंड जो भी फीलिंग की वजह से ही होता है। तो अगर आपसे अब क्वेश्चन पूछे कि बताओ हार्ट में कितने साउंड पाए जाते हैं, तो हार्ट में कितने साउंड होते हैं बेटा? 4 साउंड पाए जाते हैं। समझ में आया? कोई डाउट नहीं है ना। तो यहां पर हम लोगों ने आज पढ़ा कि हार्ट साउंड क्या होता है। बहुत सारी बातें इसमें और भी है, तो हम
इसको और ज्यादा डिटेल में पढ़ने के लिए और ज्यादा अच्छी तरह से पढ़ने के लिए पूरा मतलब इसके बारे में जो भी XYZ पता करने के लिए आप CLG के प्लेटफॉर्म से जुड़ सकते हैं। CLG इंस्टीट्यूट जोधपुर से आप जुड़ सकते हैं, अपने फ्यूचर को और ज्यादा सिक्योर और अच्छी रैंक के साथ में नीट और जेई में सिलेक्ट हो सकते हैं। आपके उज्जवल भविष्य के लिए हम सब कामना करते हैं। थैंक यू सो मच।